सांप अगर घर में दिख जाए तो लोग डंडे मारते हैं, वही शिवलिंग पर दिख जाए तो हाथ जोड़ते हैं। नहीं समझे? सम्मान कभी भी तुम्हारा नहीं होता। सम्मान तुम्हारी औकात का होता है, तुम्हारे पैसे का होता है, तुम किस बाप के बेटे हो उसका होता है, तुम किस जगह काम करते हो, तुम्हारा धंधा कितना बड़ा है उसका होता है। क्योंकि ये सब जिस दिन गया, तुम्हारा सम्मान नहीं। इस भ्रम में मत रहना कि तुम्हारा सम्मान करते हैं लोग, तुम्हारी औकात का करते हैं। लोगों से अगर सम्मान चाहिए, दुनिया अगर तुम्हारे सामने झुके तो औकात बनाओ, बाकी सब छोड़ दो।